हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। माय नेम इज रोहित मेरा। तो फ्रेंड, आज की जो वीडियो है बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। जो भी कैबिन क्रू की वैकेंसी है डे बाय डे निकलती जा रही है और अभी तो इंटरनेशनल एयरलाइन आती जा रही है। जैसे इसके पहले मेरी जो वीडियो थी वो कतर एयरवेज के ऊपर थी। अगर आपने कतर एयरवेज के लिए अप्लाई किया है तो आप एतिहाद एयरवेज के लिए भी बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। एतिहाद एयरवेज भी है ना, इंटरनेशनल एयरलाइन है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज देती है अपने कैबिन क्रू के लिए। उनका सैलरी पैकेजेस बहुत अच्छा होता है और उनके बेनिफिट्स जो है वो एतिहाद एयरवेज के भी ऑसम है। तो फ्रेंड्स, विदाउट फर्दर अडू आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो एतिहाद एयरवेज है वो कैबिन क्रू ले रही है, उसकी क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, क्या एज लिमिट है, क्या वो लोग स्किल रिक्वायरमेंट है उनके इंटरव्यू डे में, क्या वो स्किल मतलब जो भी उसमें कैबिन क्रू के लिए अप्लाई कर रहा है वो अपने कैंडिडेट्स में क्या स्किल वो देखना चाह रहे हैं कि जो भी उनके लिए अप्लाई कर रहा है वाकई उसमें काबिलियत है या नहीं है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करते हैं। तो बिना कुछ देरी किए हुए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो जो एतिहाद एयरवेज है एक इंटरनेशनल एयरलाइन है, वो कैबिन क्रू वर्ल्ड वाइड उसने वैकेंसी निकाली हुई है। और जो मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें मैंने आपको लिंक दिया हुआ है, तो वो लिंक पे जाके आप जो एतिहाद का कैरियर पेज है उस पर आप क्लिक कर दीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद है ना डायरेक्ट जो भी कैरियर पेज है एतिहाद का वो ओपन हो जाएगा और उसमें जाके है ना वहाँ पे सर्च का ऑप्शन आएगा जहाँ पे लिखा होगा व्हाट आर यू ट्राइंग टू सर्च। तो वहाँ पे जाके आप है ना ऊपर जो जो सर्च किए वहाँ पे आप ऊपर डाल दीजिए कि कैबिन क्रू और नीचे आप डाल दीजिए जो भी अबू धाबी, सॉरी अबू धाबी। ओके, तो अबू धाबी आप डाल दीजिए, ऊपर कैबिन क्रू डाल दीजिए। जैसे ही आप उसको सर्च करते हैं तो वहाँ पे एक पेज ओपन हो जाएगा। वो पेज पे लिखा होगा कैबिन क्रू वर्ल्ड वाइड, मतलब कि अभी उन्होंने वर्ल्ड वाइड में कैबिन क्रू वैकेंसी निकाली हुई है। तो फ्रेंड, आप इसके वहाँ पे जाके जब वो ओपन होगा पेज तो उस पर जाके आप अप्लाई कर दीजिए। वहाँ पे आपका सीवी आपको ड्रॉप करना होगा, आपका सीवी वहाँ पे आपको डालना होगा, सीवी डाल दीजिए और जो भी उनने वहाँ पे रिक्वायरमेंट्स जो भी उनने मतलब कि वहाँ पे उनने पूछा हुआ है जो भी डिटेल्स है वो आप वहाँ डाल दीजिए। ठीक है, और डिटेल्स डालने के बाद फॉर्म फिल करने के बाद अप्लाई कर दीजिए। और उसके बाद अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपके पास मैसेज आ ही जाएगा, ईमेल आईडी जो भी आप डालोगे उसमें आपके पास मैसेज आ जाएगा। और नहीं भी होता है तो कोई इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, नहीं भी होता है तो बाद में जब भी जॉब अलर्ट्स जब भी ये कैबिन क्रू हायर करते हैं तो आपके पास जॉब अलर्ट आ जाएगा। तो आप है ना अगेन नेक्स्ट टाइम उसमें फिर से अप्लाई कर सकते हो, फिर से आप उसमें जा सकते हैं। तो अभी ये 21 जन को ये वैकेंसी निकली हुई है। एतिहाद ने 20 जन को ये वैकेंसी निकाली हुई थी, बट मुझे पता नहीं चल पा रहा था, मुझे मतलब कि मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं मिली थी इसकी कि एतिहाद में कैबिन क्रू वैकेंसी है। बट जैसे ही मुझे पता चला मुझे लगा कि ये वीडियो जो लोग है ना एतिहाद एयरवेज के साथ वर्क करना चाहते हैं, उनकी टीम के साथ जुड़ना चाहते हैं, उनके लिए वीडियो बहुत यूजफुल है। तो इसलिए मैंने जैसे ही मुझे पता चला मैंने तुरंत ये वीडियो बनाई और आपके लिए डाल दी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करते हैं जो एतिहाद एयरवेज है उसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो वो 10+2 मांग रहा है, मतलब कि 12 पास आपका कंपलसरी होना चाहिए। और उसमें जो एज लिमिट है, एज लिमिट की अगर हम बात करें तो एज लिमिट वो उसमें होनी चाहिए 21 ईयर्स आपके कंप्लीट होना चाहिए। यू मस्ट बी एट 21 ईयर्स। ओके, और उसमें जो हाइट है वो 212 सेंटीमीटर है। तो फ्रेंड्स, इसके पहले वाली वीडियो में भी आपने देखा है, मैंने आपको बताया है कि 212 सेंटीमीटर जब आप डालते हैं तो मतलब 212 सेंटीमीटर जब आप उसमें कैसे वो लोग मतलब कि चेक करते हैं, एक ऊपर मार्क होता है स्किल का, वहाँ मार्क पे आपको टच करना होता है। आप वहाँ खड़े होते हो विदाउट शूज और फिर आपको ऊपर वो 212 सेंटीमीटर के मार्क पे वहाँ पे हाइट होती है, उस पर आपको टच करना होता है। अगर आप उसको टच कर पा रहे हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और इसमें एलिजिबल हो। और इसमें उनने क्या मांगा हुआ है, अगर हम स्किल की बात करें तो उनने मांगी है एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल, मतलब आपकी कम्युनिकेशन स्किल है वो एक्सीलेंट होनी चाहिए। और इंग्लिश जो आपकी इंग्लिश भी आपकी एक्सीलेंट होना चाहिए विथ वर्बल एंड रिटन, तो बोथ आपके होने चाहिए। मतलब आपका स्पोकन, रीडिंग, राइटिंग, आपका सब इंग्लिश मतलब कि एक्सीलेंट होना चाहिए, गुड है। क्योंकि ये इंटरनेशनल एयरलाइन है और इंटरनेशनल एयरलाइन में वर्क करना कोई छोटी मोटी बात नहीं है। अगर आप इंटरनेशनल एयरलाइन में कैबिन क्रू बनना चाहते हैं तो ये सब आपके पास होना चाहिए, ये सब ताकि आप है ना उसके लिए एलिजिबल हो। ओके, तो स्किल्स ही बहुत जरूरी होती है। बाकी अगर आप में स्किल्स है तो आप किसी भी एयरलाइन में अप्लाई कर सकते हो, चाहे फिर वो डोमेस्टिक हो चाहे फिर वो इंटरनेशनल हो। बट अगर आप इंटरनेशनल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपकी जो इंग्लिश कम्युनिकेशन है वो शुड बी वेरी गुड, मतलब कि गुड भी नहीं बोल सकते हम, एक्सेलेंट कम्युनिकेशन स्किल आपकी होनी चाहिए। तो आगे हम बात करते हैं, उसमें लिखा हुआ है जो आपका जॉब लोकेशन होगा वो आपका जब आप जैसे इंटरव्यू में सिलेक्ट हो जाती है तो जो आपका जॉब लोकेशन होगा वो अबू धाबी होगा। और उसमें है ना आपका इंग्लिश में ऐसा नहीं है कि उसमें अगर आपका पूछा गया कि एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल आपने वो फिल कर दिया है तो जब आप इंटरव्यू पे जाओगे तो आपका एक इंग्लिश का भी टेस्ट होगा। वहाँ पे आपको इंग्लिश का भी टेस्ट लिया जाएगा कि आप
वाकई में ही आपकी इंग्लिश एक्सीलेंट है या नहीं है। तो प्लीज़ अगर आपकी इंग्लिश अच्छी हो, एक्सीलेंट हो, तो ही आप इसके लिए अप्लाई करना। और इसमें स्विमिंग का दिया हुआ है, बट स्विमिंग इज़ नॉट मैंडेटरी, मतलब कंपलसरी नहीं है। बट अगर आप कॉन्फिडेंट हो वाटर में, मतलब कि आप कॉन्फिडेंट फील कर रहे हो इन वाटर, तो आप इसमें मतलब कि अप्लाई कर सकते हो। मतलब जो भी वो वाटर एक्टिविटीज़ करवा रहे हैं, तो उसमें जो भी उनका गैजेट या डिवाइस वो दे रहे हैं, उसके साथ अब अगर आप कंफर्टेबल फील कर रहे हो वाटर में, तो आप इसके लिए में अप्लाई कर सकती हो। और आपकी जो बॉडी है, बॉडी में आपका कोई भी विजिबल टैटू नहीं होना चाहिए, स्पेशली वो गर्ल्स की जो ड्रेस होती है उसमें है ना, उनका मतलब कि जो टैटू बने होते हैं हैंड पे, फोर आर्म में, वहाँ पे टैटू नहीं होना चाहिए। बट बॉयज़ के लिए भी वैसे टैटू तो नहीं होना चाहिए, बट बॉयज़ के लिए एक प्रॉब्लम ये नहीं रहती कि बॉयज़ की जो शर्ट होती है वो यहाँ फुल लेंथ शर्ट होती है, तो उनका है ना जो अगर विजिबल टैटू भी होता है तो वो उनका ड्रेस जो रहती है उसमें नहीं दिखता है। मतलब कंपनी का मतलब है कि कंपनी का मीनिंग है कि अगर आप उनका टैटू है जो कि आप कंपनी की यूनिफॉर्म वियर करने के बाद नहीं दिख रहा है, तो आप तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कंपनी की यूनिफॉर्म रहती है, जो शर्ट होती है लड़कों की, तो जो बॉयज़ होते हैं उनकी शर्ट होती है, तो शर्ट के बाद जो वो अगर यहाँ टैटू भी बनाए तो वो उसमें विजिबल होगा ही नहीं, तो भी इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। और गर्ल्स के लिए जो उनका ईयर है, अगर वो यहाँ पे जैसे कान उनके छेदे होते हैं, जैसे यहाँ छेदे, एक छेदे, तो आप अप्लाई कर सकते हो। बट अगर यहाँ 2-3 छेदे तो आप उसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। और बाकी ड्रेस कोड आपका पता है कि आपका फॉर्मल अटायर होता है। जो गर्ल्स इसमें अप्लाई करने वाली है उनको तो पता होगा कि उनकी ड्रेसअप क्या होता है। वो अगर नहीं भी पता हो तो वो जाके है ना यूट्यूब पे सर्च कर सकती है कि कैबिन क्रू की क्या ड्रेसअप होता है। वैसे तो जो अप्लाई करता है उससे सारी इन्फॉर्मेशन होती है कि हमें क्या ड्रेसअप पहनना है। फॉर्मल अटायर जो होता है वही पहन के जाते हैं, और जो भी सुइटेबल हो, ठीक है। फॉर्मल अटायर में जो भी कंपनी के लिए सुइटेबल हो, कंपनी जो मांगती है कि आप इस अटायर में आओ, तो आप उसी में जाइए, ठीक है। और अगर हम आगे बात करते हैं तो उनको चाहिए एक्सीलेंट पर्सनल प्रेजेंटेशन एंड स्टाइल इमेज। मतलब कि उसमें ये दिया हुआ है कि आपके प्रेजेंटेशन, आपको प्रेजेंटेशन का मतलब जैसे पता है कि प्रेजेंटेशन क्या होता है, हम किसी भी चीज़ को प्रेजेंट करते हैं, तो आपकी जो स्टाइल एंड इमेज जो ये पर्सनल प्रेजेंटेशन की, वो बहुत एक्सीलेंट होनी चाहिए, जिससे कि आप है ना क्या बोलते हैं, आपको हेजिटेशन नहीं होनी चाहिए। जब भी आप कहीं भी बात कर रहे हो तो आप बिल्कुल एक्सीलेंट, आपकी जो कम्युनिकेशन हो वो स्किल्स भी बहुत अच्छी हो, प्रेजेंटेशन स्किल भी आपकी काफ़ी अच्छी हो, कि आप है ना वहाँ पे खड़े होकर एकदम बिल्कुल अपने आप को जैसे प्रेजेंट कर रहे हो, तो बिल्कुल कॉन्फिडेंट, बिना हेजिटेट, वहाँ पे कोई भी आपको हेजिटेट अगर नहीं है, आप बिल्कुल अच्छे से अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हो, कंपनी को प्रेजेंट कर सकते हो, तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। और हम बात करें इसमें, इसका जो भी इसमें दिया हुआ है नीचे, विलिंग टू कंप्लाई विथ UAE एंड फॉलो द रूल्स ऑफ UAE। मतलब कि आप ना अगर इसमें आप सिलेक्ट हो जाते हो तो ऐसा नहीं है कि आपको है ना UAE में उन्होंने, जैसे आपका बेस है UAE में यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, वहाँ पे अगर आपका बेस है तो वहाँ पे आप है ना, ऐसा नहीं हो कि आप सिलेक्ट होने के बाद मना करोगे। इसलिए उसमें पहले ही पूरी डिटेल्स दी हुई है। जब आप उसका करियर पेज ओपन करोगे तो वहाँ पे पूरा दिया हुआ है कि है ना कि क्या क्या रूल्स हैं, क्या आपको फॉलो करना है। जो और इसमें एक चीज़ और लिखी है, फॉलो UAE रूल्स। मतलब कि आपको UAE के रूल्स फॉलो करने हैं। जैसे आप अपनी कंट्री में रहते हैं, इंडिया में रहते हैं, तो यहाँ पे अपन रहते हैं तो यहाँ पे के रूल्स जो हैं वो हम फॉलो करते हैं। ऐसे अगर हम अबू धाबी में रहते हैं तो हमें वहाँ के UAE के रूल्स फॉलो करने होंगे, और कंपनी के जो रूल्स हैं हमें वो फॉलो करना होगा, ताकि बाद में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। नहीं तो आप सिलेक्ट होने के बाद आप वहाँ पे जाके कुछ भी, मतलब कि उनको ऐसा नहीं चाहिए कि वहाँ जाके आप नाटक करो कि नहीं हमें ऐसा नहीं, हमें वैसा नहीं। इसलिए उन्होंने पहले ही बता दिया है, आप ये पढ़ के उसके बाद ही आप अप्लाई करिए। और इसमें एक चीज़ दिए, हेल्थ स्क्रीनिंग टेस्ट। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद एक हेल्थ स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, जो कि UAE में आपका टेस्ट होगा, तो उसके लिए आप ओके हो। ऐसा नहीं हो सिलेक्ट करने के बाद आप बोले कि हमें पता नहीं था और आप टेस्ट के लिए मतलब कि वहाँ पे उनको मना करें कि नहीं हम टेस्ट नहीं करवा सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसलिए पहले ही उसने सारी चीज़ें मेंशन कर रखी है कि जब भी आप अप्लाई करें तो सारी चीज़ें पढ़ के उसके बाद ही अप्लाई करें। ओके फ्रेंड्स, तो जो भी आज के हमने बात मुझे बतानी थी वो सब मैंने बता दिया है। और बाकी तो आपको पता ही है कि आपके पास डॉक्यूमेंट में आपके पास आधार कार्ड, वोटर ID, जब भी इंटरव्यू डे पे आपका होगा तो आप जब भी वो आपको बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए, तो आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, वोटर ID, मार्कशीट की कॉपी, ये सब आपके पास होना चाहिए। और अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है, पासपोर्ट की रिसिप्ट है, तो भी आप लेके जा सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो अगर मेरी आपको यूजफुल लगती है तो प्लीज़ शेयर माई वीडियो अलॉट्स फॉर दोज हु वांट टू एक्सपेंड टू बिकम अ कैबिन क्रू इन एतिहाद एयरवेज एंड दोज हु वांट टू work with Etihad team. So please share my video a lot and for cabin crew experience. So friends, अगर आपको मेरी वीडियो, if you like my video, आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन. So friends, आज की वीडियो बस इतनी. Let's take care. Bye bye. Good night.